बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फॉर ऑल। 4 टीमों का टूर्नामेंट, फर्स्ट मैच डाल दिया 11 वर्सेस। यार इनका टीम का क्या नाम है? पाक वुल्फ ने टॉस जीत के पहले बैटिंग। अच्छा, ये पोस्ट का पता ही है ना आपको? हाँ। बॉल टू बॉल करिए, आराम से सर बैठे हैं। बॉल एक बार दिखा देना खाली। ओवर टू ओवर कर लें या बॉल टू बॉल कर लें, जैसे आपको। यानी कि ये पॉज ओवर खत्म हो, ये पॉज का बटन दबा दें, फिर प्ले कर दो। फिर नया ओवर शुरू हो, फिर दोबारा उसी पॉज का बटन दबा। हाँ, समझ गया। हाँ, उसी पॉज का बटन। ठीक है। प्ले है, ठीक है। हाँ प्ले है। वो सेकंड दिखा रहा है ना ऊपर। हाँ बस है ये, बस है। शाबाश शेबी। ये सही है। बहुत सही है। कैंपेन चेयर है ना इसके लिए। हाँ ये कैंपिंग चेयर है, जबरदस्त है। शाबाश शाबाश शेबी। सिद्धार्थ भाई, सॉरी। शाबाश अंदर आ। यार तो बॉल ही नहीं आती, लेग साइड से बॉल ही नहीं आ रही। शाबाश भाई, अच्छी बॉलिंग करे उनके बॉडी के हिसाब से ना। राइट हैंडेड हो ना, वो बॉडी भी उनकी के हिसाब से वो ज़्यादा अच्छी डाल रही है। मैं अन्य वहाँ बॉल पकड़ा हूँ, सिर्फ मैं मुझे पता लग रहा है कि हाँ तक हाइट होगी। हाँ, बॉल नहीं आ रही। हाँ। क्रॉस करता ना उसको, मुझे बॉल नहीं आती। ये गुड। बॉल दिखता भी है आपको? हाँ? हाँ। जब तक वहां तक बॉल है दिख रहा है मेरे को, जब क्रॉस होता है उसके बाद गया वो। एक बॉल 2 एक आउट। ये वीडियो पूरा एडिट करके डालेंगे शायद, ऐसा कुछ होगा। अभी पास कर दो क्योंकि वो आउट हो गया ना। देख। गोल, जबरदस्त। यार बहुत सही बॉलिंग कर रहे हैं यार ये। 2 बोले 2। नहीं, उनकी बॉडी के हिसाब से बॉडी साफ है, बॉडी इनका अच्छा खाता है उसका। वो इम्प्रेस कर गए ऐसा। हाँ, इस सिस्टम से भागना बड़ा मुश्किल होता है। हाथ बॉलिंग कर रहा है। बॉल। ओह, शाबाश। 4 बोले 3। ओह शॉट। शेबी। ओह आजा।
शाबाश शाबाश, निकलेगा निकलेगा शेबे। सारी बॉलें ठीक करके ऑफिस को खराब कर दिया। उन्नी आ गया, उन्नी। हाँ बड़ी ना, इजी बॉल, डायरेक्ट बॉल था ना वो। बड़ी पैरों में नहीं मारनी। शाबाश शाबाश, देख के। गोल। ये सही हो गया। और ये अंदर अंदर शाबाश शाबाश, फिर शाबाश। रोक छाल के दे। ओ यार लेकिन ये कि देख और फिर सही है बात। इजी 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 इजी। अरे यार इजी था। बैक बैक बैक। क्या कर रहा है? दिखा नहीं होगा शायद, मुझे ऐसा लगता है दिखा नहीं होगा ना अंधेरी की वजह से। हाँ वरना हाँ, वरना इजी था। बॉल ही बैट से क्रॉस होगा, बॉल पर नहीं आएगा। वो वही तो बोल रहा हूँ। ये देखा, अभी मैं आपकी तरफ देख रहा था। चलो शाबाश शाबाश उस्मान। ओ बॉल। बॉल अच्छी बॉलिंग कर ली। वैसे पाकिस्तान में बॉलर्स तो होते हैं यार, पाकिस्तान में बॉलर्स बहुत होते हैं। शाबाश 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 उस्मान, निकलेगा निकलेगा। Out out. देखा। आराम से कोई बात नहीं।
ये जबरदस्त गोल। आगे पीछे देखो, आगे पीछे आगे पीछे देखो, आगे पीछे। अरे यार इधर ये इथुआ इथुआ वेल चेक पानी इसमें बोतल पी लो। छक्का हो गया, छक्का बहुत क्या बड़ा। छोड़िया कप्ताना वेल चार्ट है। ये ओए यार बहुत बड़ा छे है। चक यार छेगा पूरा छे डाला और छे यार। ओके थैंक यू भैया। आगे बॉल को बॉल नहीं आएगी, नहीं नजर नहीं आएगी बिल्कुल बॉल। हाथ गीला था नहीं हुआ। बॉल लेग पे जाती है ना तो नहीं नजर आती। इधर यूं आएगी ना बॉल तो नजर आएगी। क्या चाहिए इजी आउट आउट है।
वीडियो ऑन ही है। ठीक है, साथ साथ बोलते रहो कि ये हो गया वो हो गया। हाँ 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 एक्सीलेंट एक्सीलेंट बॉलिंग। गुड बॉलिंग। ये हीरा छुपा के रखा था हमने। पानी बॉल को इसको उधर करो, इसको उधर कर लो। ये बोतल बॉल लग सकती है इसको, तो मैं थोड़ा डाल देंगे। एक्सीलेंट। नहीं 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 भाई थोड़ी है। एक्सीलेंट। थोड़ा आगे रहना, उनकी बॉल थोड़ी नीचे से। ये ना बॉल एज होके ना उछलेगा। मैं स्लिप से बैठा हूँ। एक कैच है। 6 गोल। शॉट। लास्ट ओवर 92 रन, 1 over game remaining. शॉट है छिका हो गया। नसीर है बाल खाते काला हुआ टेप चेंज करवाई बाल थोड़ी। Second ball. शॉट Easy catch. नहीं होना त्रेला Catch. Oh, good try. Catch drop. बाल मिल गया। हैर प्रॉब्लम होगा, प्रॉब्लम होगा। ऑपनर्स को प्रॉब्लम होगा ना पहले। गुस्सोट। छुट्टी लिया ठीक है नसीर। Catch drop. ये बाल चेक करें ना जरा। कोई White सही है। ball. मैं पीछे खड़ा हो जाता पकड़ लेगा। ठीक है। Again white ball. Last 2 balls. शाबाश शुएब शाबाश। Again white ball. शाबाश फरी शाबाश। Last 3 balls. कोई बात नहीं शबीर कोई बात नहीं। Bowler change. Bowler injured. कैच है। भाई बाल साथ ले आना यार। फरी थोड़ा छाल के दे बोल। Ball.
लास्ट बॉल है ना इधर। ये गोल। बहुत आला। बाल बहुत क्या नहीं है मैं बाल यार पहले बैटिंग करते हुए हाँ, फर्स्ट इनिंग कंप्लीट, 110 runs and within 7 overs, and second सेकंड इनिंग स्टार्ट हाँ soon. हाँ सेकंड इनिंग स्टार्ट शॉर्टली। 60 ओवर की गेम कंप्लीट हो गई है। फर्स्ट इनिंग 110 रन किए हैं एक टीम ने। सेकंड इनिंग चालू होगी शॉर्ट टाइम में।